मैं मीना प्रवेश चौहान आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube चैनल कविता संग्रह में। आज मैं आपके लिए एक नई कविता लेकर आई हूँ जिसका शीर्षक है नाग पंचमी। तो चलिए शुरू करते हैं। चारों ओर फैली खुशियों की बौछार, चारों ओर फैली खुशियों की बौछार, आया नाग पंचमी का त्योहार। सावन शुक्ल पक्ष की पंचमी को, सावन शुक्ल पक्ष की पंचमी को मनाते ये त्योहार है हर किसी के जीवन में, हर किसी के जीवन में लाए खुशियाँ ये अपार है। रक्षा करे नाग देवता सबकी, रक्षा करे नाग देवता सबकी, उपासना करो मिलकर उस रब की। दूध पिलाकर करे नाग देवता को खुश, दूध पिलाकर करे नाग देवता को खुश, वो हर लेगा आपके सारे दुख। हो सबके घर में धन धान्य की बरसात, हो सबके घर में धन धान्य की बरसात, ऐसी शुभ हो नाग पंचमी की सौगात। नाग देवता भोलेनाथ के प्यारे हैं, नाग देवता भोलेनाथ के प्यारे हैं, उनकी महिमा तो जाने हम सब सारे हैं। शुद्ध भावना से करे उनकी आराधना, शुद्ध भावना से करे उनकी आराधना, जीवन में कभी नहीं करना पड़ेगा मुश्किलों का सामना। देवाधिपति महादेव का है ये आभूषण, देवाधिपति महादेव का है ये आभूषण, बना दे अपने भक्त को ये सर्वगुण संपन्न। श्री विष्णु भगवान का है शेष नाग सिंहासन, श्री विष्णु भगवान का है शेष नाग सिंहासन, भक्ति में इसके लगा दो शुद्ध भावना से भरा मन। संपूर्ण धरा को अपने फन पर उठाया जिसने, संपूर्ण धरा को अपने फन पर उठाया जिसने, करूं मैं उसका धन्यवाद नाग पंचमी के शुभ अवसर पर, करो उसे सब दिल से याद। नाग देवता मैं आपका करती हरदम वंदन, नाग देवता मैं आपका करती हरदम वंदन, सेवा में आपके लगा दूं अपना हर जन्म। बढ़िया बढ़िया पकवान बनाएं, बढ़िया बढ़िया पकवान बनाएं, सांपों को आज मीठा दूध पिलाएं। भगवान शिव का आशीर्वाद मिलेगा, भगवान शिव का आशीर्वाद मिलेगा, हर भक्त को भक्ति का प्रसाद मिलेगा। आप सभी को नागपंचमी की हार्दिक शुभकामनाएं, आप सभी को नागपंचमी की हार्दिक शुभकामनाएं, भगवान शिव हर भक्त पर अपनी कृपा बरसाएं।